हेलो फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपन देखुचंती ओडिया शक्ति टीवी आज मई 23 तारिख चलतु जानी नबा आज दिन टॉप न्यूज अपडेट आज बड़ खबर जानिबे 210 टंका पर्यंत बढ़िला श्रमिक मानक दरमा ता सहित बात्या को नहीं नवीन पट्टनायक बड़ घोषणा से आपन को अनुरोध वीडियोटी शेष जाए निश्चय देखिए वीडियो को लाइक करेंगे तले लाल कलर बटन को टच करी सब्सक्राइब करी पाखे बेल बटन को टच करी ऑल नोटिफिकेशन ओके कर रखिए जहाद्वारा आज दिन देश विदेश आरंभ करी ओडिशार समस्त गुरुत्वपूर्ण खबर जानीपारे। परवर्ती खबर मिल 15 दिन अधिक दरमा सूचना अनुसार देशर सबुठू बड़ सरकारी बैंक भारतीय स्टेट बैंक कर्मचारी खुशी खबर निजर 2.5 लाख कर्मचारी को गत आर्थिक वर्ष 15 दिन अधिक दरमा दे पारे बोली सूचना मिली। प्रति खबर संभाव्य बात्या मुकाबला नहीं मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक समीक्षा 37 एनडीआरएफ ओड्राफ टीम को प्रस्तुत रखा ताहा सहित 4टी दिग उपरे विशेष भाव ध्यान दिया जाइछि। प्रथमे कोरोना आक्रांत को निरंतर चिकित्सा सेवा जोगाई देबा, द्वितीय आक्रांत को चिन्हट करवा, तृतीय अधिक प्रभावित होगाकु अंचलरू लोक मानकु स्थानांतरित करवा, चतुर्थरे बात्या परवर्ती अवस्था पुनरुद्धार कार्य जारी रखिबाकु मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक निर्देश देथिबार सूचना आसीछि। परवर्ती खबर बात्या आश्रयस्थली रे रहिबेनी गर्भवती सूचना अनुसार बात्या को दृष्टि रखी आसंता 25 तारिख सुधा गर्भवती और प्रसूति महिला एवं शिशु मानकु सुखिला राशन और अंडा बंटन पाई नवीन सरकार निर्देश देइचंती। यह सहित जो महिला माने जून प्रथम सप्ताह मध्य प्रसवर संभावना रही सही भली आसन प्रसव महिला को हॉस्पिटल स्थानांतरित करने को परामर्श दि जाइथिबार सूचना आसीछि। परवर्ती खबर देश को डरैलाणी ब्लैक फंगस ओडिशा समेत एकाधिक राज्य को 23,000 रु अधिक ब्लैक फंगस इंजेक्शन पठाइचंती केंद्र सरकार बोली जना पड़ी। प्रति खबर युक्त 2 बा द्वादश बोर्ड परीक्षा को नहीं आज आसिबो चूड़ांत निष्पत्ति सूचना अनुसार द्वादश बोर्ड परीक्षा प्रवेशिका परीक्षा को नहीं आज बसिबो उच्च स्तरीय बैठक समस्त राज्य तथा केंद्र शासित अंचलर शिक्षा मंत्री शिक्षा सचिव एवं राज्य परीक्षा बोर्ड चेयरमैन आज केंद्र शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल उच्च स्तरीय बैठक करेंगे। आज निष्पत्ति जनाजिब आगामी दिन में द्वादश बोर्ड परीक्षा हम कि नहीं बोली सूचना आसीछि। प्रति खबर पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर सृष्टि है लघुचाप आज यह डिप्रेशन रे परिणत हब। यह उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी 24 तारिख में बात्यार रूप नेब। यह परे 24 घंटा मध्य 25 तारिख बेलू यह अति भीषण सामुद्रिक झड़े परिणत हब। 26 तारिख सकाळे पश्चिमबंग निकट उत्तर ओडिशा और बांग्लादेश उपकूल निकट में बात्या पहुँचब। 26 मे संध्या सुधा अति प्रबल बात्यार परिणत होई एही समय पवनर बेग 175 रु 195 किमी बेगरे बोहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र सूचना आसीछि। परवर्ती खबर लोकों को गरीब करदेला महामारी कोरोना सूचना अनुसार विगत दिन धरी देश में महामारी कोरोना तांडव रचिथिबा बेले एही समय रिपोर्ट मिली जे 9 वर्ष तलकू खसी भारत वर्षकरे गरीब हेले 23 कोटी रु अधिक लोक प्रति 4 जन जड़े गरीब अच्छा आगक आहरी स्थिति भयानक हम बोली सूचना आसीछि। प्रति खबर रिपोर्ट पाई जिबाकू पड़िबनी परीक्षा केन्द्र एणिकी मोबाइल रे मिलिबो कोविड रिपोर्ट सूचना अनुसार लोकमानक सुविधा रे कोविड परीक्षा रिपोर्ट प्रदान करबा पाई नवीन सरकार कोविड टेस्ट रिपोर्ट वेबसाइट को लोकार्पित करिसेंती। कोविड-19 परीक्षा यथा आरटीपीसीआर किंबा रैपिड एंटीजन परीक्षा पाई नमूना देइथिबा व्यक्ति एही वेबसाइट रे केवल सेमानक पंजीकृत मोबाइल नंबर किंबा एसआरएफ आईडी दाखल करी निजर नमूना परीक्षा फलाफल पाई परिबे बोली जना पड़ी। परवर्ती खबर बंद रहिबो टीकाकरण दिल्ली रे युवक मानक पाई नाही कोविड टीका विदेशी टीका देबाकू केंद्र सरकार को अनुमति मागिले दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिया रे मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक बात्यार समीक्षा करिसेंती। एही बैठक रे नवीन कहिसेंती जनसाधारण जीवन सुरक्षा उपरे गुरुत्व दे पदक्षेप नेबाकू
निर्देश देइचंती। सबु जीवन मूल्यवान, एहाको दृष्टि रखी बात्यार मुकाबिला कराजिबो। एहा छड़ा तलिया अंचल रे एवं विपद संकुल बासस्थान रे थिबा लोकमानंकु स्थानांतरित करिबा पई एसपी ओ जिल्लापाल को निर्देश देइथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर बात्या पई ओडिशा रे बंद रहिबो टीकाकरण। सूचना अनुसार बात्या को दृष्टि रखी प्रभावित होबाको थिबा जिल्ला गुड़िकरे टीकाकरण बंद रखिबाको निर्देश दिया जाइछि। ताहा सहित बात्या समय रे विद्युत सेवा व्याघात होई पारे, तेणु एभली स्थले टीका को सुरक्षित रखिबाको निर्देश दिया जाइथिबार खबर मिलिछि। परवर्ती खबर साधारण ग्राहकों को मिलिला सामान्य आश्वस्ति, कमिला पेट्रोल डीजेल दाम। आज राजधानी भुवनेश्वर रे डीजेल लिटर पिछा 91 टंका 18 पैसा थिबा बेले पेट्रोल लिटर पिछा 93 टंका 63 पैसा थिबार जणा पड़िछि। प्रति खबर भुवनेश्वर महानगर निगम अंचल रे वयस्कंक भली भिन्नक्षम को मिलिबो डोर सर्विस सुविधा। वयस्क लोक को गाड़ी रे नहीं टीका दिया जिवो। टीका देबा परे सेमानक पुणी थरे गाड़ी रे सुरक्षित भावे आनी घरे छड़ा जिवो। एनेई सूचना देइचंती बीएमसी कमिश्नर संजय सिंह बोली सूचना आसीछि। परवर्ती खबर बात्या पाई बातिल हैला एही सब ट्रेन। जानि नियंतु केउ केउ ट्रेन केउ रूट रे बातिल होईछि। प्रथमे भुवनेश्वर हावड़ा जनशताब्दी एक्सप्रेस, ताहा सहित पुरी नुआ दिल्ली पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, भुवनेश्वर नुआ दिल्ली राजधानी ट्रेन, पुरी ऋषिकेश कलिंग उत्कल एक्सप्रेस, ताहा सहित पुरी रु अहमदाबाद सूरत रु आजमेरी जाउथिबा ट्रेन सबो बातिल होईछि। एहा परे हावड़ा चेन्नई मेन लाइन रे थिबा एकाधिक ट्रेन को बातिल करा जाइथिबार जणा पड़िछि। प्रति खबर देश को डरैलाणी ब्लैक फंगस। एबे पर्यंत 8800 रु अधिक व्यक्ति चिन्हट होइचंती। अधिक रु अधिक ब्लैक फंगस औषध तैयारी करिबा पई केंद्र सरकार निर्देश देइथिबार जणा पड़िछि। प्रति खबर बंगोपसागर रे सृष्टि होइतिबा लघुचाप को नै मुख्यमंत्री को बड़ पदक्षेप। संभाव्य बात्या को दृष्टि रखी प्राय 3000 प्रशिक्षित कर्मचारी को आज राज्यर विभिन्न जिल्ला रे नियोजित करने को निर्देश देइचंती मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक बोली सूचना मिली। खबर भारत बायोटेक द्वारा प्रस्तुत स्वदेशी कोवाक्सिन टीका नैथिबा लोके एबे विदेश भ्रमण रे असुविधार सम्मुखीन होई पारंती। विश्व स्वास्थ्य संगठन जरूरीकालीन व्यवहार तालिका रे एही टीका को अंतर्भुक्त नहबा कारणरू अन्य देश रे प्रवेश करिबारे असुविधार सम्मुखीन होई पारंती बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर आज ओडिशा रे 22 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 45,600 टंका थिबा बेले 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 49,750 टंका थिबार सूचना आसीछि। परवर्ती खबर महामारी कोरोना रो लोकों को रक्षा करुथिबा डाक्तर माने मध्य भाइरस पंजारे पड़ी जीवन हराइबारे लागिचंती। कोरोनार द्वितीय लहर पाई देश में 400 रु अधिक डाक्तर मृत्युवरण करथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर आज 13टी जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा होई पारे। एहा सहित पवनर बेग 30 रु 40 किमी बेगरे बोहिबो। एनेई मयूरभंज, बालेश्वर, केन्दुझर, ढेंकानाल, जाजपुर, कटक, जगतसिंहपुर, कोरापुट, गजपति, गंजाम, रायगड़ा, मालकानगिरी, खोर्धा जिला को येलो वार्निंग जारी कर सूचना मिली। परवर्ती खबर एही फोन नंबर रु एसएमएस आसिले होई जांतु सावधान, नहले आपनकर बैंक खातारू सब टंका होई जिवो खाली। सूचना अनुसार दिन को दिन साइबर ठक घटना बढ़िबारे लागिछि, तेणु सावधान रहिबा जरूरी। कारण ठक माने अति सहजरे लोक मानकु सेमानक जाल रे फसैबारे सफल होउचंती। केतेबेले विभिन्न प्रकार प्रलोभन देखाउचंती तो आउ केतेबेले कथा माध्यम रे ठक माने लोक मानकु सेमानक जाल रे फसाउचंती। बारंबार सतर्क सत्वे मध्य लोक माने सेमानक जाल रे पड़ी जाउचंती एवं ठकामीर शिकार होई निजर डाटा सबु शेयर करबा सहित बैंक खातारू टंका सबु खाली होउची। एहार भितरे दिल्ली पुलिस रो साइबर क्राइम डिविजन किछि फोन नंबर लोकों को शेयर करछि। एही फोन नंबर रु जदि आपनकु कोनोसी प्रकार मेसेज किंबा कॉल आसीबो ताहले आपण सावधान रहिबे, नहले आपनको बैंक खातारू सब टंका खाली होई जाई पारे। परवर्ती खबर नंदनकानन रो प्राणी को एबे देखि पारिबे वर्चुअल माध्यम रे। सूचना अनुसार कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी नंदनकानन प्राणी उद्यान बंद करा जाइथिला, हेले एबे
पर्यटक माने प्राणी उद्यान रे पशु एवं पक्षी मानकु घरे बसी आराम रे देखि पारिबे। वीडियो फुटेज को सोशल मीडिया सह प्राणी उद्यान रो वेबसाइट रे अपलोड करा जिवो, जहा फल रे लोक माने वीडियो माध्यम रे नंदनकानन रो सब किछि पशु पक्षी को देखि पारिबे बोली जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक व्यक्तिगत सचिव भिके पांडियान को मिलिला प्रेसिडेंट्स अवार्ड। राज्य रे हॉकी विकास रे थिबा अवदान को नै सम्मानित कर जायथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, देश में कमुथिबा कोरोना टीका को नहीं केंद्र सरकार को बड़ पदक्षेप। अगस्ट रु देश में आरंभ होब स्पुटनिक भी टीका उत्पादन। विश्वर 65 रु 70% टीका उत्पादन भारत में करा बोली जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, राज्यवासी खुशी खबर, आज पुणी 10,601 जन कोरोना आक्रांत आरोग्य लाभ करी घर को फेरथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, देश में कमुछि कोरोना संक्रमण, बढ़ुछि मृत्यु संख्या। 24 घंटे देश में 4,194 जन मृत्युवरण करथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, बीसीसीआई एवं भारतीय क्रिकेट दलर खेलाड़ी मानक चाप जोगु शेष में ईसीबी क्वारंटाइन नियम को कोहल करिछि। एबे इंग्लैंड रे भारतीय खेलाड़ी को 3 दिन कठोर कटकणा मध्य रहिबाकु पड़िबो। पूर्वरु 10 दिन क्वारंटाइन रहिबा पई ईसीबी निर्देशनामा जारी करिथिला। एबे एही नियम रे परिवर्तन करा जिबा फल रे खेलाड़ी माने अभ्यास पई 12 दिन समय पाइबे बोली जणा पड़िछि। प्रति खबर, श्रमिक मानक सर्वनिम्न मजूरी दर संशोधन कले केंद्र सरकार। सूचना अनुसार केंद्र सरकार को निष्पत्ति अनुसार रास्ता निर्माण काम मरामती कार्य रे नियोजित श्रमिक माने यथाक्रमे ए, बी एवं सी वर्ग रे 645, 539 एवं 431 टंका पाइबे। एथि सहित अर्धकुशली श्रमिक मानकु ए वर्ग को 714, बी वर्ग को 609, सी वर्ग को 505 टंका प्रदान करा जिवो। सेहीपरि कुशल ठू उन्नत श्रेणीर श्रमिकों को 853, 784, 714 टंका केंद्र सरकार देबे बोली जणा पड़िछि। यह सहित श्रम और नियुक्ति मंत्रालय केंद्र सरकार को अधीन रे थिबा 1.5 कोटी रु अधिक श्रमिकों पई डीए प्रति मासरे 105 टंकारु 210 टंका वृद्धि करिथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, रिलीज पूर्वरु 475 कोटी एवं परे 325 कोटी टंका आय करि सारलानी राजमौली मूवी आरआरआर बोली जणा पड़िछि। न्यूज़टी संपूर्ण देखिथिबारु आपनको अशेष धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी शेयर करिवे। समस्ते आज दिन टॉप न्यूज अपडेट जानि पारिबे।